अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है आप सबका। आई होप आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल। आज का व्लॉग सुबह 5:30 से ही स्टार्ट कर लिया था। बस आज हिम्मत की कि नहीं, व्लॉग बनाना ही बनाना है। और हमारे यहाँ पर अभी फ़जर की अज़ान नहीं हुई। फ़जर की अज़ान तकरीबन होती है 5:45 तक, और उससे पहले जाकर ये लंच वगैरह मैं रेडी कर लेती हूँ आराम तसल्ली से, और फिर फ़जर की नमाज़ पढ़ लेती हूँ। अच्छा जी, यहाँ पर ये थोड़ा सा लंच का आइडिया आपके साथ भी शेयर किया है। और ये बड़ा मसला होता है कि बच्चों को लंच में क्या दिया जाए, ये बहुत टेंशन होती है। यहाँ पर ये बर्गर्स मिलते हैं ना, जो उनके अंदर क्रीम चीज़ लगाकर और ऊपर ये सॉसेजेस रख दिए थे। अगर बच्चों को जो भी चीज़ पसंद है वो रख दें। साथ ये थोड़े जो रिंग्स में ये जो चिप्स हैं ये रख दिए थे स्नैक्स में, और साथ ये कैरेट कट करके रख दी थी। अच्छा, बच्चे घर में ऐसी चीज़ें नहीं खाते हैं, हेल्दी जो वेजिटेबल्स होती है ना, कैरेट्स हो गई इस तरह की, लेकिन अगर स्कूल में देना तो वहाँ हम बच्चों के साथ मिलकर खा लेते हैं। अपनी डाइट में अगर आप अपना जो पोर्शन है उसको कंट्रोल में रखें, और स्पेशली जो मीठा है उसको कंट्रोल में रखें ना, तो वेट कंट्रोल में रहता है, और काफ़ी हद तक जो वेट है ना वो कम भी हो जाता है। यहाँ पर मीठे की जगह, मतलब कि जो वाइट शुगर है उसकी बजाय यहाँ पर खजूर इस्तेमाल की। अगर जैसे कभी मीठे की क्रेविंग हो ना तो खजूर खा लिया करें, वो बेस्ट रहती है। और बस जी, नाश्ता करने के बाद जो घर के काम थे डेली रूटीन के वो किए, और उसके बाद आज मुझे याद आया कि काफ़ी टाइम हो गया है, तो जो मेडिसिन्स घर में ऐसे रखी होती हैं ना, कभी कभार यूज़ हो जाती हैं, तो उनको क्यों ना चेक किया जाए। काफ़ी जो एक्सपायरी डेट होती हैं उनको चेक करना ना सही रहता है। तो बस यहाँ पर काफ़ी जो मेडिसिन्स थी वो एक्सपायर हो गई हुई थी। कुछ 22 के लास्ट में, दिसंबर की लास्ट डेट थी, और कुछ ऐसे ये 23 के जनवरी में लास्ट उनकी एक्सपायरी डेट थी। तो उनको बस सॉर्ट आउट किया है, और अब इनको ना ये मैं बाहर डस्टबिन में फेंक दूँगी। अच्छा जी, यहाँ पर आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक खांसी के लिए टोटका जो बहुत ही बेस्ट है। यहाँ पर मेरे पास हैं 2 सेब के छिलके, और इनसे हम कहवा तैयार करेंगे। और यहाँ पर मैंने लिया है 2 कप पानी, उसमें ये छिलके जो हैं सेब के ये डाल देने हैं, और इसको बस हल्की आंच पर पकने देना है। तकरीबन 1 गिलास रह जाए इतना इसको पकाना है हल्की आंच पर। इसको बस इतना पकाना है कि 1 कप रह जाए। फिर इसमें हनी ऐड करना है अपने टेस्ट के मुताबिक, और बस इसको नीम गर्म पी लें। बड़े तो फिर भी पी लेते हैं, बच्चों का मसला आता है, बच्चे नखरे करते हैं कि ये गर्म है, हमने नहीं पीना, ये ऐसे है, इसका कलर ऐसे क्यों है। और बस फिर यही है कि उनकी थोड़ी मिन्नत समाजत करके उनको पिला दिया जाए। बच्चे असल में स्कूल जाते हैं, एक दूसरे से इन्फेक्शन जो है वो कैच कर लेते हैं, बहुत जल्दी इन्फेक्शन कैच करते हैं बच्चे। फिर यही मसला रहता है, हर ना 1-2 दिन के बाद दोबारा खांसी स्टार्ट हो जाती है, बुखार हो जाता है। और वैसे भी ना ये जद्दा में मोस्ट कॉमन मसला है, सबका यही मसला है कि नज़ला, खांसी और ये ज़ुकाम वगैरह बहुत जल्दी हम लोग कैच करते हैं। इसकी जो मेन रीज़न है ना वो ये है कि जब ये हाजी लोग वापस जाते हैं ना, वो जद्दा एयरपोर्ट से ही जाते हैं, उसकी वजह से ये जो इन्फेक्शन है ये फैलता है, और यहाँ पर जो जद्दा में रहते हैं वो भी कैच कर लेते हैं। मेरे पास जो एप्पल थे वो रेड थे ना, उसकी वजह से ये जो सिरप है इसका कलर भी रेड हो गया। बस इतना गर्म नहीं है, गरम है, ज़्यादा गर्म नहीं दिया, आप पी लो। अच्छा जी, अब मैं आपके साथ शेयर करने लगी हूँ अपनी शॉपिंग, जो उस दिन 5 रियाल शॉप से की थी ना, आपके साथ भी वो व्लॉग शेयर किया था। 1-2 चीज़ें ली थी बस, और मैंने सोचा कि चलें आपके साथ भी शेयर कर लेती हूँ। ये बटर पेपर है, इसमें 60 पीस होते हैं, मतलब कि इसमें 60 पेपर्स हैं। आप इसमें चाहे
सैंडविच रैप करें या जब केक बनाते हैं ना तो इसको अगर नीचे रख लें और फिर जो मिक्सचर है इसके ऊपर डाल लें तो ये केक जो है ना वो मोल्ड से आराम से बाहर आ जाता है, साथ चिपकता नहीं है। ज़्यादातर मैं इसी काम के लिए इसको यूज़ करती हूँ और इतना देर ये जो पेपर्स है ना ये चल जाते हैं। काफ़ी बड़े साइज़ में होता है और हाफ़ करके भी यूज़ हो जाता है। और इसके अलावा ये डिस्पोजेबल क्लॉथ्स हैं। बस ये है कि जैसे किचन में शेल्फ़ वगैरह साफ़ कर ली, होता है ना कि कभी कोई ऑयली चीज़ साफ़ करें तो ये जो है थोड़ा ऑयली हो जाता है, फिर आप इसको चाहे फेंक दें। इसमें ये 12 पीस हैं और ये एग स्लाइसर है। ये मुझे बहुत अच्छा लगा था, मेरे पास नहीं था तो इसलिए फिर अब ये ले लिया। और इसके अलावा ये सॉक्स ली थी अपने लिए, ये स्पेशली हरम के लिए ली थी। मक्का या मदीना जाए ना वहाँ पर ठंड लगती है, फुल टाइम वहाँ पर एसी ऑन होता है। तो फिर मैंने सोचा कि चलें अब ना न्यू थोड़ा ले लेती हूँ। इसमें 3 पेयर थे, एक ब्लैक में था वो यूज़ कर लिया, वो मैंने निकाल लिया था जिस दिन लेकर आई थी ना उस दिन ही इसको मैंने ओपन किया था इसका देखने के लिए ना कि कैसी हैं, और बस फिर तब ना निकाल लिया था। मुझे ना ऐसी चीज़ें लेना पसंद हैं, जैसे ये एग स्लाइसर हो गया। मेकअप वगैरह का मुझे इतना शौक़ नहीं है, मेरे पास मेकअप है लेकिन वो बहुत बेसिक सा है। जैसे बस आप थोड़ा सा जैसे तैयार होना हो तो आपके पास हर चीज़ हो थोड़ी बहुत, बस वो चीज़ें जो मेजर चीज़ें हैं ना वो बस मेरे पास है। बाकी मुझे ऐसी छोटी छोटी चीज़ें लेने का शौक़ है। बेकिंग से रिलेटेड अगर कोई नोज़ल्स हैं वो लेने का शौक़ है। बस अपना अपना शौक़ होता है। आप भी ज़रूर मुझे अपना शौक़ जो भी आपकी हॉबी है वो मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार कीजिएगा कि आपको क्या क्या पसंद है। बस यहीं पर मैं अपने इस व्लॉग का एंड करूँगी, इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला आपको और आपकी फ़ैमिली को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। मुझे और मेरी फ़ैमिली को भी अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। फिर मिलूँगी एक और न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए जी अल्लाह हाफिज़।